इन पक्षियों की आवाजें सुनकर या तो आप हंसेंगे नहीं तो डर के मारे भाग जाएंगे। नंबर 4, ये है लायर बर्ड, जो किसी भी चीज की आवाज की कॉपी तुरंत कर लेती है, जैसे किसी बच्चे की रोने की आवाज। नंबर 3, पीहा। इसकी आवाज को स्लो मोशन करने पर ऐसा लगेगा जैसे कोई एम्बुलेंस या पुलिस की गाड़ी की आवाज हो। नंबर 2, लाफिंग कूकाबूरा। जब ये अपनी आवाज निकालता है तो ऐसा लगता है कि जंगल में कोई चुड़ैल जोर जोर से हंस रही है। नंबर 1, कीवी। इस छोटे से पक्षी की आवाज सुनकर तो शायद आप डर जाएंगे।